अस्सलाम वालेकुम। मज़ेदार सी जो कढ़ाई नज़र आ रही है ना गाइस, ये किस तरह बनी है ये मैं आपको बताऊंगी एंड तक जब आप वीडियो का देखेंगे। तो जितनी देखने में मज़ेदार लग रही है उतनी खाने में लजीज और मज़ेदार एकदम चटपटी। तो इसके लिए आपने एक पैन लिया, उसके अंदर ऑयल ऐड किया। जल्दी जल्दी रेसिपी को बताऊंगी। ऑयल आपने ऐड कर देना 3 खाने के चम्मच यानी 3 टेबल स्पून आपने ऑयल ऐड किया। उसके अंदर आपने कलवंजी हाफ टी स्पून, सौंफ जो थे आपने जो है वो इसके अंदर हाफ टी स्पून, उसके साथ जो है सफ़ेद ज़ीरा वो 1 टीस्पून। ये तीनों चीज़ आपने डालकर इसको 1 से 2 मिनट करकराएँगे। उसके बाद इसके अंदर जैसे ही इसकी थोड़ी करकराहट आएगी, उसके बाद इसके अंदर प्याज शामिल कर लेंगे और प्याज शामिल करके इसके साथ भुनाई करेंगे। प्याज शामिल करने के बाद इसके साथ ही आपने इस तरह से प्याज़ों को अच्छे से इसका कलर चेंज होने तक इसकी अच्छे से भुनाई करनी है। याद रहे कि जो आपने शुरू में सौंफ, कलवंजी और साथ में आपने ऐड किया था ज़ीरा, उसको पहले 1 से 2 मिनट अच्छे से करकराने दीजिएगा। अच्छी स्मेल जब आ जाए तब इसके अंदर जो है वो प्याज ऐड कीजिएगा। मीनवाइल जब तक प्याज हो रहे हैं, मैंने 3 अदद टमाटर लिए, उस तरह से कट कर लिया। उसके अंदर 2 अदद हरी मिर्चें लेकर इस तरह से लंबी लंबी कर और ये दोनों चीज़ें लेकर इसको मैंने क्या किया, मैंने इसको डाला ग्राइंडर के अंदर और अच्छे से इसको ग्राइंड कर लिया। चलें जी, इस तरह से इनको ग्राइंड कर लेना है। टमाटर और साथ में हरी मिर्चों को अच्छे से आप ग्राइंड कर लेंगे और इनका अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट को आप एक तरफ करेंगे। प्याज जब तक के हो चुके थे, देख सकते हैं इनका अच्छा सा लाइट गोल्डन कलर आ चुका था। जलाने नहीं है, लाइट गोल्डन कलर आने तक का वेट करना है। जैसे प्याज़ों का कलर लाइट गोल्डन होगा गाइस, इस तरह का लाइट गोल्डन होने पर आपने क्या करना है, इस तरह से जब अच्छे से इसको वेट करेंगे जब तक कि ये बिल्कुल, क्योंकि पानी इनका जो है वो ड्राई होना चाहिए, नहीं तो प्याज जो है बाद में आपकी जो करी है उसके अंदर रह जाते हैं और फिर आपको अच्छे नहीं लगते हैं। इसके अंदर शामिल करेंगे, आप मसाले शामिल करने जा रही हूँ सीजनिंग के लिए। 1 टीस्पून आपने लाल मिर्च, 1 टीस्पून आपने सब्ज़ धनिया पाउडर, 1 टीस्पून आपने इसके अंदर सॉल्ट ऐड करना है और इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। 3 चीज़ें चलेंगी और इसको आपने मिसालों को पहले पकाना है। 1 से 2 मिनट आप मिसाले को पकाएंगे इसके साथ ही प्याज़ों के। इसके अंदर कोई पानी वगैरह शामिल नहीं करना है और जस्ट आपने इसको मिसाले के साथ कुक करना है। मिसाले के साथ अच्छे से कुक करेंगे ताकि जो आपका प्याज है उसके साथ अच्छी सी खुशबू आए। जब मिसाले के साथ कुक कर लिया 1 से 2 मिनट, तो उसके बाद आपने जो टमाटर और साथ में हरी मिर्चें पीस के रखी थी वो पेस्ट जो है वो इसके अंदर शामिल कर देंगे। टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट शामिल करने के बाद अब आपने इसको अच्छे से जो है कुक करना है। इसको आप इसको पकाएंगे तकरीबन, आपने इसको जब तक कि इसका पानी ड्राई नहीं हो जाता और आपका जो है वो मसाला अच्छा सा गाढ़ा सा रेडी नहीं हो जाता। उसके अंदर और भी मसाले जाएंगे, वो मैं आपको बताऊंगी कौन कौन से इसके अंदर मज़ीद सीजनिंग आपने ऐड करनी है। इसके साथ ही इसके अंदर अब आपने थोड़ी सी अदरक लहसुन का जो है थोड़ा सा, जैसे ही आपका टमाटर का पानी ड्राई हुआ इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबल स्पून भरकर आपने इसके अंदर शामिल कर दिया और इसको भी आपने अच्छे से कुक करना है। अच्छा जी, टमाटर के साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट भी चला गया और अब आपने इसको पकाना है और जैसे ही पानी ड्राई हुआ, ये देख सकते हैं टमाटर का पानी ड्राई हो चुका था, मसाला अच्छे से कुक हो चुका था। जब मसाला कुक हो जाएगा तो हल्की आंच कर देंगे और आपने जो है इस तरह इस स्टेज पर जब बिल्कुल तेल ऊपर आ जाए और टमाटर अच्छे से गल जाएँ और उनका पानी भी ड्राई हो जाए और अच्छी सी खुशबू आ जाए और ग्रेवी अच्छी सी, यानी कह सकते हैं मसाला अच्छा सा रेडी हो जाए, तो अब आपने क्या करना है, हल्की आंच करके इसमें दही शामिल करनी है। आधा कप इसके अंदर दही का आप शामिल कर दीजिएगा। दही शामिल कर लेने के बाद आपने ये जो हल्की आंच करके शामिल करना है ताकि इसके अंदर जो है वो लम्स ना बने और आपकी दही फट ना जाए। तो आपने है इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स करना है और 1 से 2 मिनट कवर करके इसको पकाना है ताकि दही का पानी अच्छे से ड्राई हो और आपकी दही जो है वो अच्छा सा गाढ़ा सा मसाला जो है वो आपका रेडी हो जाए। आपने इसको 3 से 4 मिनट इसे कुक करेंगे जब तक कि आपके दही का पानी जो है वो ड्राई नहीं हो जाता। जैसे ही दही का पानी ड्राई होगा आप इसके अंदर जो है वो हाफ़ टी स्पून आप इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर यानी ब्लैक पेपर जो है वो उसका पाउडर यूज़ कर लेंगे, हाफ़ टी स्पून, आधा चमचा ऐड करके छोटा वाला, और इसके अंदर शामिल करने के बाद इसको भी आप कुक करेंगे 1 से 2 मिनट। अच्छे से कुक हो गया था और दही का पानी ड्राई हो गया था। इसके अंदर चिकन मैंने शामिल कर दिया। चिकन की मिकदार मैंने ली है 1 केजी। तो 1 केजी चिकन लेकर आपने जो है बोनलेस नहीं है, ये हड्डी के साथ ही है, तो चिकन शामिल कर दिया और चिकन को जी आपने 5 से 6 मिनट अच्छे से भूनना है। इसी मसाले में कवर करके 5 से 6 मिनट भूनेंगे। फिर उसके बाद उस जैसे ही अच्छे से भून लिया चिकन, उसके बाद आपने इसके अंदर पानी शामिल कर देना है। इसके अंदर तकरीबन आपने 1 गिलास पानी शामिल करना है ताकि पहले भूनिएगा अच्छे से। 5 से 6 मिनट आपने जो है वो चिकन को भूनना है, उसके बाद इसके अंदर पानी शामिल करना है ताकि ये देख सकते हैं चिकन का कलर जब चेंज हो गया था तब मैंने पानी शामिल किया था। अब पानी शामिल कर लेने के बाद इसको जो है अगर आपको कम लगे तो और भी आप पानी ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। इसको अब आपने कवर करके छोड़ देना है जब तक कि आपका चिकन अच्छे से गल नहीं जाता। नमक चख लीजिएगा, नमक अगर कम लगे तो और नमक भी ऐड कर सकते हैं।
अच्छा जी, अब आपने क्या करना है, इसको कवर करके पकाना है जब तक कि आपका ये चिकन बिल्कुल सॉफ्ट टेंडर नहीं हो जाता और मज़ेदार सी आपकी ग्रेवी रेडी नहीं हो जाती। चिकन की ग्रेवी रेडी होगी, इसका मतलब ऐसे है कि आपका जो तेल है ये ऊपर आ जाएगा और अच्छी सी ग्रेवी रेडी हो जाएगी। जब चिकन की अच्छी सी ग्रेवी रेडी हो जाएगी, तो फिर जब उसके आखिर में आपने क्या करना है, इसके ऊपर आपने डाल देनी क्रीम। क्रीम जो है इसके तकरीबन मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ हाफ़ कप के करीब। इसके ऊपर क्रीम ऐड कर देंगे। क्रीम ऐड करने के साथ ही अब आपने क्या करना है, चूल्हा हल्का कर देना है, यानी आपने धीमी आंच कर देनी है और इसके बाद इसके ऊपर जो है वो, इसको मैंने कवर कर दिया था 1 से 2 मिनट, और उसके बाद इसके ऊपर जिस तरह से जो है वो मिर्चें रख दी हैं, लाल वाली मिर्चें रख कर दम देकर, और मज़ेदार सा ये जो है चिकन है वो दम वाला दही, आपका ये जो क्रीमी आपका जो चिकन है वो क्रीमी चिल्ली चिकन रेडी है। तो इसको आपने ज़रूर बनाना है। रेसिपी के चैनल को सब्सक्राइब करते, वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, और आखिर में आपने कसूरी मेथी को आपने इस तरह से हाथों से मसल कर डाल दे देना है ताकि उसकी खुशबू का मज़ा ले सकें। और तो मज़ेदार सी दावत की अच्छी सी डिश रेडी है, तो ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। अल्लाह ने के बान।